Alright. हाय फ्रेंड्स, मैं दृष्टि। कैसे हो आप सब? आ गई हूँ एक न्यू वीडियो के साथ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सब्सक्राइब कर लेने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑल पे सेट ज़रूर कर लेना, जिससे इस चैनल पर अपलोड होने वाली हर वो न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप नरेटर में कुछ नेचुरल साउंडिंग वॉइसेस को कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। मैंने पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि सपोज आप किसी पर्टिकुलर लैंग्वेज की कोई वॉइस इंस्टॉल करना चाहते हो तो वो आप कैसे कर सकते हो। जैसे मैंने हिंदी लैंग्वेज की वॉइसेस आपको इंस्टॉल करके बताई थी, कल्पना और हेमंत। अगर आपने वो वीडियो को अब तक नहीं देखा तो उस वीडियो को आप देख सकते हो। मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगी। वैसे तो आप वॉइसेस इंस्टॉल कर ही सकते हो, लेकिन उसके अलावा भी अभी न्यू वर्जन में नरेटर ने हमें कुछ और अलग से नेचुरल साउंडिंग वॉइसेस प्रोवाइड की है। तो वही हम देखेंगे कि कैसे साउंड करती है ये वॉइसेस, कैसे इसको इंस्टॉल करना है। मैंने भी वैसे ट्राई नहीं किया है पहले से ही, मैं भी आप लोग के साथ ही अभी ही ट्राई करने वाली हूँ। तो आइए मिलकर देखते हैं नरेटर की नेचुरल साउंडिंग वॉइसेस। तो मेरा जो नरेटर है वो ऑलरेडी रनिंग है। मैं एक बार नरेटर को एग्जिट करूँगी और उसे वापस स्टार्ट करूँगी ताकि मैं आपको कुछ दिखा सकूँ। अब नरेटर को एग्जिट करने के लिए या फिर स्टार्ट करने के लिए जो कमांड होती है वो होती है विंडोज कंट्रोल एंटर। Exiting narrator. नरेटर मेरा ऑफ हो चुका है, एग्जिट हो चुका है, मैं वापस स्टार्ट कर रही हूँ। Narrator dialog. Skip for now. Button. Alt plus S. New natural voices are available. Narrator now offers more natural sounding voices that you can install now, or get from narrator settings later. तो जैसे ही मैंने नरेटर को स्टार्ट किया उसने मुझे ये वाला डायलॉग दे दिया कि न्यू साउंडिंग वॉइसेस हमें मिल रही हैं। तो मैं टैप प्रेस करूँगी यहीं पे Don't show this again checkbox unchecked. और Alt plus D. एक बार टैप प्रेस कर रही हूँ। Install now. Button. Alt plus I. मैं एंटर प्रेस कर रही हूँ यहाँ पे। Screen sharing meeting settings window. Add natural voices. Add. Button. ऐड नेचुरल वॉइसेस ऐड बटन मिल चुका है, मैं यहाँ एंटर प्रेस करूँगी। Select a natural voice to install window. Microsoft Aria. Natural. English. United States. Female. 12.33 megabytes. 1 of 3. Selected. Microsoft Guy. Natural. English. United States. Male. 11.62 megabytes. 2 of 3. Microsoft Jenny. Natural. English. United States. Female. 12.38 megabytes. 3 of 3. Selected. तो ये 3 वॉइसेस अवेलेबल है। Preview. Button. हम इसे प्रीव्यू भी कर सकते हैं, Install. Button. इंस्टॉल Cancel. भी कर सकते हैं। Microsoft Jenny. Natural. चलो हम आर्या को प्रीव्यू करके देखते हैं। Microsoft Aria. Natural. English. United States. Female. 12.33 megabytes. 1 of 3. Selected. मैं यहाँ टैप प्रेस करूँगी, Preview. Button. मैं यहाँ Space. Hello, my name is Arya. I am a high-quality speech voice that you can use for your screen reading needs with Narrator, which is the screen reader app built into Windows. You can use my voice while interacting and reading text with Narrator, and I hope you give me a try. ओके, तो कर ही लेते हैं इसको ट्राई। मैं और एक बार टैप प्रेस करूँगी, Install. Button. मैं एंटर प्रेस कर रही हूँ। Progress status. 0%. Installing natural voice. Window. Cancel. Button. अभी हम इसे इंस्टॉल होने देते हैं, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, हम टाइम ले सकता है। तब तक के लिए अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो Progress status. 15%.
लाइक ज़रूर कर लेना। Progress status, 53%. Progress status, progress status, 90%. Progress status, 100%. Settings window, add natural voices, add button. तो आपने देखा जैसे ही ये नेचुरल वॉइस इंस्टॉल हुई, ये अपने आप डेविड से स्विच हो गई है। ओके, तो अभी ये तो मैंने आपको बताया कि आप इस डायलॉग से कैसे इंस्टॉल कर सकते हो, लेकिन सपोज़ कर लो कि आपके पास डायलॉग नहीं आ रहा है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में डायलॉग दिखाया, बट वो डायलॉग आपको लेके आना, तो आप कैसे लेके आओगे? उसके लिए आपको नरेटर की सेटिंग्स में जाना होगा। Narrator heading level 1. Quick start, narrator guide. जैसे आप नरेटर को ऑन कर लेते हो, आपके पास ये खुल जाता है, ये वाला इंटरफेस जो अभी मेरे पास खुला है। अगर सपोज आपने गलती से स्किप फॉर नाउ पे आपने एंटर कर लिया और आपसे वो वॉइस स्किप हो गई, तो आप जैसे ही नरेटर को ऑन करते हो ना, बाय डिफ़ॉल्ट ही ऐसा इंटरफेस खुलता है, नरेटर का होम ओपन हो जाता है। What's new? Button. Get an overview of new and updated features. Settings, button, customize narrator. Press Windows logo key plus Control plus N to access settings anytime. Alt S. Alt S उसका शॉर्टकट भी है, तो मैं यहाँ एंटर प्रेस कर रही हूँ, जिससे नरेटर की सेटिंग्स ओपन हो जाएंगी। Settings window. Narrator, toggle switch, on. मैं टैब प्रेस करूँगी। Show all settings, button. Keyboard shortcut for narrator. Narrator home. Show all. Complete guide to. Choose a voice. Show all settings. Add natural voices. Add button. मैंने कुछ नहीं किया, सिर्फ टैब की प्रेस किया जब तक मुझे ऐड नेचुरल वॉइसेस ऐड बटन नहीं मिला तब तक। मैं यहाँ स्पेस प्रेस कर रही हूँ। Space. Select a natural voice to install window. Microsoft Guy. Natural. Microsoft Jenny. ओके, अभी हम गाय को इंस्टॉल करते हैं। Microsoft Guy. Preview. Install button. मैं प्रीव्यू नहीं कर रही हूँ, मैं डायरेक्ट इंस्टॉल कर रही हूँ। टैब प्रेस किया, इंस्टॉल बटन आया, स्पेस प्रेस कर रही हूँ। अगर आपको पीछे से कोई बैकग्राउंड नॉइज आ रही है तो उसे प्लीज़ इग्नोर करिए, थैंक यू। Space. अभी हम वेट कर लेते हैं, उसे इंस्टॉल होने देते हैं। Progress status. Progress status, 90%. Progress status, 100%. Settings window, add natural voices, add button. ओके, तो ये वाली वॉइस है। अभी थर्ड वाली वॉइस भी देख ही लेते हैं, उसे सिर्फ प्रीव्यू करते हैं। इंस्टॉल में अगर करूँगी तो वीडियो जो है वो बहुत बड़ा हो जाएगा। Select a natural voice to install window, Microsoft Jenny, natural, English, United States, female, 12.38 me. एक ही वॉइस है अभी, है जेनी, क्योंकि बाकी दो तो हमने इंस्टॉल कर लिया है। Preview, button. Space. My name is Jenny. I am a high-quality speech voice that you can use for your screen reading needs with Narrator, which is the screen reader app built into Windows. You can use my voice while interacting and reading text with Narrator, and I hope you give me a try. ओके, तो इस तरीके से आप नरेटर में नेचुरल साउंडिंग वॉइसेस को इंस्टॉल कर सकते हो और उनको यूज़ भी कर सकते हो। इन तीनों में से आपकी फेवरेट वॉइस कौन सी है, ये कमेंट करके ज़रूर बताना। या फिर नरेटर में और भी वॉइसेस अवेलेबल है, उनमें से भी अगर आपकी कोई फेवरेट वॉइस हो तो आप कमेंट करके बता सकते हो। अगर आपको वीडियो के बारे में मुझे कुछ फीडबैक्स देने हैं या फिर कुछ सजेशंस देने हैं, तो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। आई होप आज की वीडियो में से आपको कुछ नया सीखने मिला होगा, आपको अच्छा लगा होगा। मैं आपसे जल्दी ही मिलूंगी किसी न्यू वीडियो में, किसी न्यू टॉपिक के साथ। टिल देन, टेक केयर, हैव अ नाइस डे। Narrator, screen sharing meeting controls window.